हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके पास टेक्नो पोवा का फ़ोन है और उसमें आपको स्पीकर में प्रॉब्लम आ रही है, तो इस प्रॉब्लम को आप लोग यहां पर कैसे ठीक करेंगे, तो इसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूं। तो टेक्नो पोवा में साउंड प्रॉब्लम कैसे ठीक करना है, तो इसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना होगा कि अगर आपके फ़ोन में साउंड नहीं आ रही है, या तो फिर हो सकता है कि आपके फ़ोन में साउंड जो है वो धीरे-धीरे आता है। पहले ज़्यादा आता था बट अभी धीरे-धीरे आ रहा है। तो उस कंडीशन में सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, सबसे पहले तो दोस्तों आप लोग यहाँ पर अपने फ़ोन में सॉफ्टवेयर अपडेट को चेक करें। और अगर आपके फ़ोन में सॉफ्टवेयर अपडेट आता है तो आप लोग उसको अपडेट कर लें, ठीक है? और उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को अपने फ़ोन में वॉल्यूम को चेक करना है। कई बार क्या होता है ना कि आपके फ़ोन पर वॉल्यूम वगैरह डाउन रहता है, तो इस वजह से आपको ये प्रॉब्लम आती है, तो उसको भी चेक कर लें। और उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को मैं आपको कुछ सेटिंग्स बता देता हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आप लोगों को सेटिंग्स में जाना है और यहाँ पर आप लोगों को एप्लीकेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर क्लिक करें और इस तरीके से सी ऑल एप्लीकेशन में क्लिक करें। और उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को सेटिंग्स लिखना है दोस्तों, इस तरीके से सेटिंग्स लिखें और उसको ओपन करें। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको स्टोरेज एंड कैचे में क्लिक करना है और इस तरीके से आपको क्लियर कैचे करना है। तो क्लियर कैचे करने में यहाँ पर जो आपके फ़ोन की सेटिंग्स है वो रीसेट हो जाएगी। तो मैंने इसको आपको इसलिए कराया है कि अगर दोस्तों हो सकता है आपने कोई सेटिंग किया हो जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही हो, तो अगर आप इसको सेटिंग को रीसेट करेंगे, क्लियर कैचे करेंगे, तो आपके फ़ोन का जो सेटिंग्स है वो रीसेट हो जाएगा। तो फिर यहाँ पर आपको जो प्रॉब्लम है वो देखने को नहीं मिलेगा। तो एक बार इसको भी करके देख लीजिएगा। और उसके बाद यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, कभी-कभी ना आपके फ़ोन पर ब्लूटूथ वगैरह ऑन रहती है, तो ऑटोमेटिकली आपके फ़ोन में जो डिवाइस है, ईयरबड होता है, नेक बैंड होता है, वो कनेक्ट हो जाता है, तो इस वजह से आती है। तो आप लोग अपने फ़ोन में ब्लूटूथ को भी चेक करें और उसको बंद कर दें, ओके? और उसके बाद यहाँ पर आपको अपने फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट कर लेना है, या तो फिर अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके ऑन कर सकते हैं। तो ऐसा करने से भी प्रॉब्लम ठीक हो जाती है, तो एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।